असल वरम्ब वहमदल रसोलकरी महदाद आज बारवा पारा एक पाव हो गया ग्यारहवें पारे के शुरू में अल्लाह पाक ने उन मुनाफिकीन का ज़िक्र किए हैं, जो कस्बा तकूब में जाने से पहले झूठे बहाने करके आपसे इजाज़त ले ली और कुछ वो थे जिन्होंने पहले तो इजाज़त ना ली बाद में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मनवरा तशरीफ लाए तो उस वक़्त आपसे मुख्तलिफ झूठे बहाने बनाकर आपको राजी करने की कोशिश की ये रूमियों के ख़िलाफ़ बहुत बड़ा एक का था आप अलैहि वसल्लम को ये इतलात मिल रही थी कि रूम वाले मदीना पर हमला करना चाहते हैं और ये एक मुसल्ला फ़ौज थी तरबियत याफ़्ता इससे पहले इस तरह की किसी फ़ौज से मुसलमानों का कभी मुकाबला नहीं हुआ था और ज़माना सख्त गर्मी का था और उस वक़्त मदीना का और मदीना के लोगों का दारो मदार जो था पूरे साल का वो खजूर के बागात पर था और खजूर के बागात बिल्कुल तैयार थे पके हुए थे तो इस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिकमत आम ये फरमाई कि बजाय इसके कि वो मदीना पर हमला आवर हों क्यों ना हम ही पहल करें और पहले निकल जाएं उनके ऊपर हमले के लिए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके पर खुलम खुला ऐलान फरमा दिया और सभी लोगों को निकलने का हुक्म फरमा दिया इससे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कभी किसी महाज पर तशरीफ़ ले जाना होता तो आपको जिस तरफ सफ़र करना होता उसकी मुखालिफ सिमत आप जो है हालात मालूम करते मिसाल के तौर पर अगर हमें सखी हसन की तरफ़ जाना है तो हम सुरजानी के हालात मालूम करें ये इसलिए होता था ताकि जो मुनाफिकीन हैं वो मुखबरी ना कर दें और दुश्मन को कबल वक्त इतना ना कर दें तो इस मौके पर आप सल्ह वसलम ने वाज तौर पर फरमा दिया था और दूर दराज का सफ़र था तो जो मुनाफिकीन थे बाज़ मुनाफिकीन तो खुले हुए थे और बाज़ छुपे हुए थे उन्होंने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाने से पहले ही झूठे बहाने बनाकर इजाजत तलब कर ली आपने एराज फरमा दिया और इजाजत दे दी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस तशरीफ ला रहे थे तो अभी वापस तशरीफ नहीं लाए थे मदीना पहुंचे नहीं थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ने आयतें उतार दी या अल्लाहु मिन अखबारकम ये पूरा रकू का मुश इसमें अल्लाह पाक ने उनकी भी मजम्मत फरमाई जो जाने से पहले ही झूठे बहाने बना करके इजाज़त ले ले चुके थे और उनकी भी अल्लाह पाक ने मजमत फरमाई जो मुनाफिकीन रुके हुए थे इस इंतज़ार में थे कि जब आप वापस तशरीफ़ लाएँगे तो हम झूठी कसमें खा करके आपको राज़ी कर लेंगे तो अल्लाह पाक ने उनकी भी मजम्मत फरमाई और यहाँ तक फरमायाह लिफून तरज वान फ़िन तर्जवान हम फ़िनल्लाजौन कौमिलफ़ास्किन कि वो आपके सामने कस्में खाएंगे कि आप उनसे राजी हो जाएं, यानी झूठे बहाने बनाकर कस्में खाकर आपको मुतमिन करने की कोशिश करेंगे कि वाकई हमारे साथ उजर था इस वजह से हम निकल निकल ना सके अगर आप राजी हो भी गए तो इनदान अल्लाह इनसे राजी नहीं होगा तो यानी इतनी सख्त और चुनाचे यहाँ पर इन लोगों की मजम्मत बयान की गई और फिर इस मौके पर सिहाबा कराम रिजवान अजमाइन में जो मुखलिस कराम थे वो दस थे जो सुस्ती और काहली की बुनियाद पर न जा सके कुछ तो वो थे जो माजूर थे बीमार थे पाहज थे आंखों से माजूर थे तो उनके लिए तो अल्लाह की तरफ से इजाजत थी और मुखल सहाबा कराम रजवानजमाइन दस सिहब कराम थे जो मुखलिस थे जिनके पास कोई उजर भी नहीं था महा और काहली की बुनियाद पर वो ना जा सके जब आप सल्लाम वापस तशीद लाए तो इनमें से सात सिहाब कराम रिजवान अजमाइन ने अपने आप को मस्जिद के सतूनों से बांध दिया और इनमें हजरत अबू लबाबार भी थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मस्जिद में तशरीफ लाए तो आपने बंधे हुए देखा तो आपने फरमाया कि ये क्यों बंधे हुए हैं कहा कि यार सुल्लाह ये वो लोग हैं जो जिहाद से पीछे रह गए थे और इन्हें अपने इस फेल पर नदामत और शर्मिंदगी हुई तो इन्होंने अपने आप को पिलरों से सुतूनों से बांध दिया कि हमारी तौबा कबूल होगी तो फिर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशाद फरमाया अल्लाह की कसम मैं भी इन्हें उस वक्त तक नहीं खोलूँगा जब तक के अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म न मिला अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें बंदे रहने दिया कई दिन तक ये बंदे रहे कई दिन तक बंदे रहे फिर अल्लाह पाक ने इनकी तौबा को कबूल फरमा लिया फरमाया खजमिन अम्बालिम सादा का तन व तो बिहा न सला का का सकनिन आप इनकी तोबा को कबूल फरमा लिया अल्लाह पाक ने आप इनसे सदका ले लें और इन्हें पाक कर दें और इनके लिए दुआ फरमाएं फरमाएलमा लिखा के आप अलैहि वसल्लम ने हुक्म दे दिया सिहाबा कराम से कि इन्हें खोल दिया जाए तो सब को खोल दिया गया अबू अल्लाह ताला जब उन्हें खोलने लगे तो उन्होंने कहा कि नहीं जब तक रसूल खुद राजी होकर मुझे अपने हाथ से नहीं खोलेंगे मैं नहीं खुलूंगा तो सुबह आप वसल्लम मस्जिद में तशरीफ लाए आपने अपने दस्ते मुबारक से खोला फिर ये खुले तो इनसे अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि भाई इनसे माल लेने अब इन साहब कराम जसवानल आल अजमायन ने हजूर सल्ला वसलम की खिदमत में दरखास्त की है या रसोल्ला सला वम हमारी तोबा अल्लाह ने कबूल की है और हमारा ये गुनाह मुआफ़ किया है हम चाहते हैं कि इस खुशी में हम अपना पूरा माल अल्लाह के रास्ते में सदका करते हैं पूरा माल सदका करते हैं लेकिन अल्लाह पाक ने हुजूर से मना फरमा दिया कि पूरा माल नहीं लेना बल्कि माल में से कुछ ले लें तो आप वसल्लम ने तिहाई या चौथाई माल इनसे ले लिया और बाकी इन्हीं के पास रहने दिया अगली आयतों में अब आमिर ये मदीना में एक मुनाफिक था और इसका बेटा मुखल सहापी थे हज़रत हंजला रज़ी अल्लाह जिन्हों जिन्हें फ़रिश्तों ने गसल दिया था तो ये अब आमिर जो है ये नसरानी हो गया था और फिर आप हुँ हुँ जब हिजरत करके मदीना मुनवरा तशरीफ़ लाए तो ये सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहस करने लगा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे समझाने की बहुत कोशिश की लेकिन ये ना माना मुतमैन ना हुआ बिल आखिर ये कहने लगा कि हम में से जो झूठा हो यानी अल याजबिल्ला हजू साम को मुखातिब करके कहने लगा कि मुझ में और आप में से जो झूठा हो वो दूर अपने रिश्तेदारों से दूर मुसाफरत में मर जाए और जो मर गया वो झूठा ख़ैर इस तरह से इसने ये एक दुआ मांगी तो ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ मुशरकिन को उकसाता रहा और फिर ये यहाँ से भाग गया और रूम चला गया और रूम जा के ये कैसरे रूम यानी जो रूम का बादशाह था कैसर उसको उकसाता रहा कि आप मदीना पर हमला करो और इधर मदीना में जो कुछ मुनाफिक थे उन मुनाफों से ये रबते में रहा और उन मुनाफिकों से कहा कि भई वो हमला जब ही करेगा जब आप मदीना में कोई एक मज़बूत पनाह गाह जिसमें आपकी अफराधी कुव्वत भी हो इसलह भी हो तो अब सोचने लगे ये मुनाफिक के क्या करें तो इन्होंने सोचा कि ऐसा करते हैं हम एक इमारत कमरा बड़ा तामीर करते हैं और उसको मस्जिद का नाम देते हैं और उसमें हम मीटिंग किया करेंगे जो हम ख्याल लोग होंगे उनको वहाँ जमा किया करेंगे असरा जमा करेंगे इस तरह से वहाँ हमारा आपस के जोड़ का एक ज़रिया बन जाएगा अब इसको अमली जामा पहनाने के लिए क्या हो तो कहने लगे कि इसकी शक्ल ये है कि हम हुजूर के पास चलते हैं चुनाचे ये चंद एक लोग जमा होकर हुजूर अलैहिस्सलाम की खिदमत में पहुँचे और जाकर के कहने लगे यारसोल्ला सल्ला वम कुबा में मस्जिद कुबा जो है वो छोटी है दूर भी है बहुत सारे लोग जो हैं वो चाहने के बावजूद भी उनके लिए वहाँ जाना मुश्किल है हम चाहते हैं कि एक और मस्जिद बन जाए जिसमें नमाजी हज़रा आराम से नमाज पढ़ लें जो कमज़ोर हैं वो भी वहाँ नमाज पढ़ लें तो यारसोल्ला सल्ला वसलम इसके लिए हम चाहते हैं कि इब्तदान आप वहाँ तशरीफ़ ले आए और वहाँ आप नमाज़ पढ़ा दें और फिर उसके बाद जो है हम उसको आगाज़ कर दें आप अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि देखो अभी तो मैं तबू के उस जिहाद के तैयारी में लगा हुआ हूँ वापसी पर मैं यहाँ आऊँगा ये बड़े खुश हो गए कि इस तरह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज़ पढ़ा लेंगे और लोगों को अपने साथ जोड़ना शुरू कर देंगे किसी को वहम भी नहीं होगा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तबुक से वापस तशरीफ़ लाए तो अल्लाह ने आयतें उतार दीं वल्लु मस्जिदन वफ़रम व तफरीकम बल वरसादन हब अल्लासूलिन कब कि वो लोग जिन्होंने मस्जिद जिरार बनाई है यानी लोगों को मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने के लिए व तफरी कम्बे और ईमान वालों में जुदाई पैदा करने के लिए तफरका पैदा करने अल्लाह और उसके रसूल के दुश्मनों को पनाह देने के लिए जब ये आयतें उतर आईं आप पर तो आप सल्लाह वसलम ने हज़रत वाशी रज़ी अल्लाह उनके साथ एक चंद एक सहाबा क़राम राम रजवानल अजमायन को और उनके साथ कर दिया आपने फरमाया जाओ और जा कर के उसको गिरा दो और ज़मीन पर लगा दो और उसको जला दो ये आए और आ कर के इन्होंने इसको गिरा कर के बिल्कुल चटियल ज़मीन बना दिया तो इस तरह से अल्लाह पाक ने इन मुनाफिकीन की साजिश को नाकाम किया दूसरे रुकू में अल्लाह पाक ने इसका जिक्र फरमाया फिर आगे अल्लाह फरमाते हैं इसके मुकाबले में ना मस्जिद उन उससे सदत तकवा मिन अव्वल यो मिन अहकु अन इस मस्जिद इसके मुकाबले में मस्जिद कुबा की तारीफ की गई कि वो मस्जिद जिसकी बुनियाद ही तकवे पर रखी गई अगली आयतों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन अल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मक्का मुआजमा में ग्यारह नबवी में यानी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूत के ग्यारहवें साल हज के मौके पर मदीना से छः लोग आए उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के मौके पर खुफिया तरीके से मुख्तल लोगों के पास जाते और उन्हें करीब करते उन्हें इस्लाम की दावतें चुनाच्य जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि ये लोग मदीना से आए हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे मिले और इनको इस्लाम की दावत दी तो इन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा फरमाया कि आज रात हम फलां जगह आपसे मिलेंगे मीना में फलां जगह आपसे मिलेंगे चुनाच वसल्लम से मिले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें इस्लाम की दावत दी ये मुसलमान हो गए तो ये छः लोग मुसलमान हुए फिर अगले साल छः ये और इसके अलावा ग्यारह लोग कुल जो है वो और ये अगले साल मुसलमान हुए और फिर इन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप वहाँ इस दीन सिखाने के लिए कुरान पाक की तालीम के लिए किसी साथी का इंतखाब फरमा दें तो आप अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुसाबिब ने मुसाबिनमैर रजी अल्लाह साथ कर दिया हजरत मुसाबिब ने मुसबिन रजी अल्लाह त मदीना मनवरा तशरीफ़ लाए और मदी मनवरा आकर के हज़रत मुसाबिब मुसा बिन रजी अल्लाह त एक सहाी जो हैं उनके घर में क़याम पजीर हुए और वहाँ लोग जमा होते रहे हज़रत मसाविबिन रजी अल्लाह उनको इस्लाम की दावत देते उनको कुरान सिखाते तो इस तरह हज़रत मुसाभिबिन उमैर रजी अल्लाह की मेहनत और कोशिश से अगले साल सत्तर लोग सत्तर मर्द और दो औरतें जो है हजूर सल्ला वसलम की खिदमत में पहुँचे और आपसे बैत की और इसी मौके पर हज़ुर सल्ला वसलम की खिदमत में इन हज़रा ने यह दरख्वास्त की कि या रसूल सल्हुसम हम चाहते हैं कि आप जो है मदीना तशरीफ़ ले आए आपने साथ फरमाया ठीक है इस गुफ्तु को रात में रखेंगे तो रात में आप इनके सरकर्दा लोगों को भी बुला लिया आप सल्लल्लाहु अलैहि ने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सदना सिद्दीक अकबर रजील् तैन हज़रत अब्बास रजी अल्लाह ते तशरीफ ले आए और मीना में इन हज़रा से मुलाकात की हजरत अब्बास रजी अल्लाह ने इन महाजरीन से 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 इन फरमाया ये जो सत्तर लोग आए थे कि तुम्हें पता भी है तुम किस शख्सियत को दावत दे रहे हो वहाँ ये आम नहीं है ये तो बहुत अजमत के हामिल हैं लिहाजा अगर तुम इनकी हिफाजत कर सको और इनके लिए अपनी जान लगा सको फिर तो यह दावत दो उन्होंने कहा कि आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं हम जैसे अपनी आल औलाद की हिफाजत करते हैं इससे बढ़ सल्लल्लाहु अलैहि सल्लाम की हिफाज़त करेंगे चुनाचे इस मौके पर अंसार और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वम के दरमियान माहिदा तय हो गया और इस माहे के तहत फिर आप है जो है वो सहब कराम को हुक्म फरमाया कि हिजतर करके मदीना जान जब ये बैत हो रही थी तो उस मौके पर हस्त अब्दुल्ला बिन रवाहर अल्लाह तारा अंसारी सहापी थे वो हुजूर से फरमाने लगे या रसूल सल्ला वसलम हम ये जो बैत कर रहे हैं आपसे तो इस पर हमें मिलेगा क्या यानी हम ये जो आपसे बैत कर रहे हैं और आपसे ये माहिदा कर रहे हैं इस पर हमें मिलेगा क्या आपने इरसाद फरमाया जन्नत मिलेगी जन्नत मिलेगी बहुत खुश हुए बहुत खुश हुए फरमान फिर तो यह सौदा जो है बहुत नफे का सौदा है अल्लाह ने आयतें उतार दीना अल्लाह ने ईमान वालों से उनकी जानों और मालों को जन्नत के बदले में खरीद लिया इस पूरी आयत में इसका जिक्र है और अगली आयतों में तीन सहाबा कराम का ज़िक्र है हस हलाल बिन उमैया मुरारा बिन रबी हसकाबि बिन मालिक रजी अल्लाह ये वो तीन सहाबी हैं जो दस सि कराम के साथ ये भी पीछे रह गए थे और ये वो सिहाबी थे तीन जिन्होंने बाकी सिहाबा के साथ अपने आप को मस्जिद के सुतूनों के साथ बांधा नहीं था हुजूर के सामने आए हस काबिबिन मालिक रजी अल्लाह हुजूर ने चेहरा फेर लिया तो फरमान रसूल अल्लाह आप किसी शक में मुब्तला ना हो अल्लाह की कसम अगर मैं किसी और शख्स के पास बैठा होता तो मुझे बात करने का ऐसा मलका है कि मैं झूठ को सच बना करके पेश करता और वो यकीन कर लेता यार मैं आपके सामने हूँ मैं गलती पर गलती नहीं कर सकता कोई उजर नहीं था मेरे पास पहले से ज्यादा फ़रावानी थी दो सवार थी मेरे दिल में ये था मैं रोजाना ये कोशिश करता था कि आज तैयारी करके हुजूर से मिल जाऊंगा आज इसी करते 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 ये दिन आ गया यार सर आपने इंशाद फरमाया इसने सच बोला है आपने फरमाया इसने सच कहा है और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिहबा कर फरमाया कि इनसे कोई बात ना करे कलाम ना करे और सलाम ना करे चुनाचे कोई स... स्याबा कराम इनसे बात नहीं करते थे अगर ये सलाम करते थे तो वो दबे अल्फ़ाज़ में जवाब दे देते थे लेकिन कोई बाकायदा मेल जोलता पचास दिन तक ये हालत रही पचास दिन तक हज़रत जाबिर हज़रत काब मालिक कहते हैं कि मैं मस्जिद में आता हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा होते तो मैं हुजूर के पास खड़े होकर के नफ नीयत बांधता नफलों की नफल पढ़ता तो मैं नफलों के दरम्यान आँख चुरा कर हजूर की तरफ देखता तो हुजूर मेरी तरफ देख रहे होते जब मैं हुजूर की तरफ देखता तो हुजूर नजर फेर लेते और जब मैं फिर नफलों में लग जाता नहीं तो हुजूर फिर मेरी तरफ देखने लगते हैं जी तो कहते कि मैं सलाम करता तो मैं देखता कि आया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंठ मुबारक हिले हैं या नहीं आपके होंठ तो हिलते लेकिन आवाज़ नहीं होती पचास दिन जब चालीस दिन हो गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे घरों में पैगाम भिजवाया कि अपनी औरतों से अलग हो जाएं। तो हमने कहा यारसोल्ला क्या उनको तलाक दे दें फरमाया नहीं तलाक ना दें उनको मेके भेज दें उनको मेके भेज दें कहती हमने मेके भेज दिया तो कहते हैं कि जब पचासवीं रात थी तो सूरत हाल ये थी कि ज़मीन कुशादा होने के बावजूद तंग थी हाँ जी और मैं अपने मकान की छत के ऊपर रो रहा था सईदे में और रात को ही अल्लाह पाक ने तोबा की कबूलीत की आयतें उतार दी हज़रत उम्म सज़ी अल्लाह तहा जो हजू सल्ला वसलम की सौाए मोहतरमा थी आपने उनको बताया कि अल्लाह ने उनकी तोबा कबूल कर ली तो फरमाने लगी आपकी अहली मुहतरमा यारसोल्ला बता ना दे ना ना अभी ना बताएं अगर अभी बताएंगे रश लग जाएगा हम सब लोगों की आराम नींद ख़राब होगी सुबह जब सुबह हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया तो लोग भागने लगे हजरत काबिब ने मालिक की तरफ तो फरमाते हैं कि एक भाग रहे थे एक ने पहाड़ पे चढ़ के आवाज़ लगा दी कहा मुबारक हो बस ये सुना मैं सहीदे में गिर गया और ख़ूब रोया और दुआ की फिर मैं निकला तो लोग मेरी तरफ बढ़ रहे थे और मुबारकबाद दे रहे थे फिर मैं जब हुजूर के पास आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक खुशी से चमक रहा था ऐसे चमक रहा था जैसे चाँद चमक रहा और हुजूर ने फरमाया, काब तुम्हें मुबारक हो जब से पैदा हुए हुए पैदा हुए हो आज तक ऐसा अजमत वाला दिन तुम पर नहीं आया अल्लाह ने तुम्हारी तोबा कबूल कर ली और सिर्फ ये नहीं कुरान की आयतें बना दी वाली खुलफुला हमेशा कुरान रहेगा और हमेशा उनका तस्करा होता रहेगा तो इन्होंने भी हुजूर से फरमाया रसोल्ला इजाज़त हो

अयल्ला जो कुछ कहा सुना गया अपनी बार का हमें कबूल फरमा कमी कोताहीियों को, को मुआफ़ फरमा आमाल में अखिलास पैदा फरमा अपनी रजा नसीब फरमा अल्लाह कल क़यामत के दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिाब कराम के कदमों में हमारा हशर फरमा रमज़ानुल मुबारक की खैर व बरकतें हमें नसीब फरमा अल्ला इस माह मुबारक में आपकी तरफ से बेपनाह इंसानों की मफ़रत के फैसले होती हैं अल्लाह उनमें हम सब को शामिल फ़रमा हमारे वालदे को शामिल फ़रमा या पाक तमाम बीमारों को सेहत व तंदरुस्ता फ़रमा एक बच्ची बीमार है इन्हें सेहत व तंदरुस्ती फ़रमा इनकी ज़िंदगी में बरकतें अता फ़रमा हर तरह की आफियतें मुकद्दर फरमा सुबहान रब का रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहम